الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة شروع الله کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی جبکہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم اس شہر میں مقیم ہو اور قسم کھاتا ہوں باپ کی اور اس کی اولاد کی کہ ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کسی کا بس نہیں چلے گا کہتا ہے کہ میں نے ڈھیروں مال اڑا ڈالا ہے کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں کیا ہم نے اسے دو آنکھیں نہیں دی اور ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے اور ہم نے اس کو دونوں راستے بتا دیے ہیں پھر بھی وہ اس گھاٹی میں داخل نہیں ہو سکا اور تمہیں کیا پتا کہ وہ گھاٹی کیا ہے کسی کی گردن غلامی سے چھڑا دینا یا پھر کسی بھوک والے دن میں کھانا کھلا دینا کسی رشتہ دار یتیم کو یا کسی مسکین کو جو مٹی میں رول رہا ہو پھر وہ ان لوگوں میں بھی شامل نہ ہوا جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں اور ایک دوسرے کو ثابت قدمی کی تاکید کی ہے اور ایک دوسرے کو رحم کھانے کی تاکید کی ہے یہی وہ لوگ ہیں جو بڑے نصیب والے ہیں اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا ہے وہ نحوست والے لوگ ہیں ان پر ایسی آگ مسلط ہوگی جو ان پر بند کر دی جائے گی گزشتہ بات آئی تھی اللہ تعالیٰ نے قسمیں کھائی ہے مکہ معظمہ کی قسم کھائی ہے اور والد اور اولاد کی قسم کھائی اس کے بعد اللہ تعالی بڑے اہتمام سے انسان کو کس
हाल के साथ पैदा किया है उसका जिक्र फरमाकर एक बड़ा अहम सबक देना चाहते हैं। وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ, कबद के माना मशक्कत के हैं, परेशानी के हैं। और कबीद बा के नीचे जेर हो, उसके माना है जिगर, लीवर। कबद बा के ऊपर जबर के साथ मशक्कत और परेशानी, और लीवर को अरबी में कबीद कहते हैं, इसलिए कि इंसानी जिस्म में लीवर का जितना मुश्किल काम है इतना किसी और उज्व का नहीं है। यूं समझ लिया जाए कि लीवर इंसानी जिस्म का बावर्ची खाना है, किचन, सारा घर का निजाम खाने पीने का किचन में होता है। जो घर के दीगर कमरों में नहीं होता है, जितना काम किचन में होता है उतना घर के दीगर कमरों में नहीं होता है। तो लीवर की हैसियत भी ऐसी ही है कि इंसान की गिजा को लेना, ले करके फिर उसको हजम के काबिल बनाना, फिर हजम के काबिल बना करके जहाँ जिस उज्व को जिस चीज की जरूरत है और जितनी मकदार में जरूरत है इतना उसको सप्लाई करना, पहुंचाना, ये सब काम लीवर का है, जिगर का है, मशक्कत वाले काम है। इसलिए उसको भी कबीद कहा जाता है, इसमें भी मशक्कत का माना है। इंसान की मशक्कत जिसको बारी तरह ने लकद खलकना, यकीनन हमने पैदा किया है इंसान को मशक्कत के लिए। इंसान की पूरी जिंदगी इब्तिदा से लेकर के इंतहा तक इस दुनिया के एतबार से देखा जाए और फिर मौत का सामना करने के बाद की जो मनाजिल हैं, जो मरहले हैं, उसको देखा जाए तो मशक्कत ही मशक्कत है, तकलीफ ही तकलीफ है। हजरत शाह अब्दुल अजीज साहब मुहद्दिस देहलवी अलैहिर्रहमान ने लिखा है कि इंसानी मशक्कतों को बयान करने के लिए दफ्तर चाहिए, यानी बहुत ज्यादा तफसील चाहिए। और फिर कुछ का इन्होंने जिक्र किया है। इमाम कुर्तुबी अलैहिर्रहमान ने भी उसको गिनवाया है बहुत अहमियत के साथ, तफसील के साथ। इंसान की पैदाइश मादे मनविया से है, उसी वक्त से मशक्कत का सामना है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में मादे मनविया को निकलने का जो जिक्र फरमाया है उस समय व तारीख की सूरत में, يخرج من بين الصلب والترائب, औरत के पतली की हड्डियों में से निकलता है, इसको तराइब कहा जाता है अरबी में। और मर्द की रीढ़ की हड्डी में से मादा निकलता है,
और जब निकलता है तो उस वक्त भी तकलीफ होती है। मादा मनविया जब खारिज होता है उस वक्त तकलीफ होती है, जब मादा मनविया रहीम में जाता है और हमल करार पाता है उस वक्त से तकलीफ का सामना। फिर बच्चा जो माँ के पेट में है उसको भी तकलीफ का सामना, अंधेरियों में और तंग कोठरी में। माँ का रहीम कितना छोटा, ऑपरेशन करके निकाला जाता है तो उस वक्त देखने की नौबत आती है तो देखा जा सकता है कि इंसान के जिस्म में माँ का रहीम बच्चादानी कितनी छोटी होती है। इस छोटी कोठरी में रहना इस तौर पर कि पैर लंबा करना चाहे बिल्कुल तो भी लंबा ना कर सके। बच्चा होता है पैर लंबे करता है, लेकिन हम जिस तरह आजादी से मुकम्मल लंबा करना चाहे, अपने हाथ को हरकत देना चाहे, फैलाना चाहे, नहीं फैला सकता है। फिर अंधेरे में तीन तीन अंधेरे, पेट का अंधेरा, बच्चादानी का अंधेरा, फिर जिस झिल्ली में बारीक सी होता है उसका अंधेरा। ये है। फिर ये सब मशक्कतें हैं। फिर जब माँ के पेट से निकलने का मौका आता है उस वक्त भी तकलीफ। माँ तो बर्दाश्त करती ही है, लेकिन बच्चे को भी उस वक्त तकलीफ का सामना होता है। फिर जब बच्चा पैदा होता है तो माँ की नाक के साथ उसकी नाक लगी हुई होती है, उसको काटा जाता है, ये मुस्तकिल एक तकलीफ। फिर दुनिया में आने के बाद तंगी से वसात में आया है बज़ाहिर, लेकिन इब्तिदान इसको कपड़े में जिस शिद्दत के साथ और जिस तरह मजबूती के साथ बांध दिया जाता है, लपेट दिया जाता है, वो भी एक तकलीफ। हाथ पैर देखा होगा औरतें बांध देती है। फिर एक जमाने तक वो इस तरह बेबसी आजजी के साथ पड़ा रहता है कि जुबान नहीं है कि अपने दिल की बात किसी के सामने रख सके, और न हरकत कर सकता है कि अपनी हाजात खुद पूरी कर सके। इंतहाई आजीज और बेबस, कोई खिलाए तो खाए, कोई पिलाए तो पिए, कोई हरकत में लाए तो हरकत में आए, वरना मक्खी और मच्छर को भी वो अपने पर से हटा न सके। एक जमाने तक ये। फिर खतने का मसला, ये मशक्कत। दांत आने का मसला, ये मशक्कत। यूं ही मामूली दांत आ जाते बच्चों को, हमारी वालिदा कहती है कि दांत आवे तो भी तकलीफ, न जावे तो भी तकलीफ। जाते तब भी कोई मामूली तौर पर नहीं जाते हैं बुढ़ापे में, और आते हैं बचपन में तो भी कोई आसानी से नहीं आ जाते। अब किसी के बच्चे को आसानी से आ जाते तो अलग बात है, लेकिन आम हालात बच्चों को दांत आते हैं, ये मुस्तकिल तकलीफ। फिर दूध माँ पिलाती हैं,
तब तक ठीक, और जहां दूध छुड़ाने का मसला आता है तो कितने धम पछाड़े होते हैं। माँ को भी परेशानी, बच्चे को भी परेशानी, वो किसी हाल में छोड़ना नहीं चाहता है। इमाम कुर्तुबी अलैहिर्रहमान ने तो लिखा है, वहुवा अशद्दु अलल लिसान, यानी बच्चे को थप्पड़ मारो, इसके मुकाबले में बच्चे के लिए माँ का दूध छुड़ाना ये सख्त है। मार खाने से भी ज्यादा सख्त माँ का दूध छुड़ाना है, ये तकलीफ। फिर थोड़ा बड़ा हुआ, अब सीनियर के जी ने, जूनियर के जी ने, उसके बाद मकतब ने, ये ने, वो ने, अब सारे हालात शुरू। और हम लोग तो आदि हैं कि मौसम मारते, यानी टीचर से वाबस्तगी करते हैं हम लोग और उस्ताद से डराते हैं हम लोग। स्कूल के लिए तरह तरह के पैतरे कि टीचर लॉलीपॉप देंगे, यूं करेंगे, यूं करेंगे, न स्कूल का नाश्ता, न ये न वो, न मदरसा में तो मौल साहब मार रहे, मौल साहब मारेंगे। ये सब चीजें भी मैं इशारतन कह रहा हूं कि माशरे में ये चीजें हैं जिसकी वजह से माहौल दीनी नहीं बन रहा है और दीन से नफरत इब्तदाई से हम डाल रहे हैं, दीनी लोगों से नफरत इब्तदाई से डाल रहे हैं। तो ये खुद इमाम कुर्तुबी ने लिखा है कि बच्चे को जब मकतब में डाले तो फिर उस्ताद का हाकोटा, उस्ताद की तेज निगाहें, उस्ताद का डांट डपट और आगे चल करके फिर मार, ये सब लिखा हुआ है। तो ये मशक्कत ही मशक्कत है। तालीम के जेवर से आरास्ता हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो फिर मशक्कत। फिर जो जो उम्र बढ़ती जाती है, अब जवानी की उमंगे, कमाने की मशक्कत, एक तबीयी और फितरी तौर पर अल्लाह ने इंसान का ऐसा खाका बनाया है कि उम्र बढ़ती है, उसका जहन कमाने की तरफ जाता है, लाइफ बनाने की तरफ जाता है, करियर अपना अच्छा बनाने के लिए वो सोचता है और उसके लिए सब कुछ कर गुजरने के लिए वो तैयार होता है। रात की ड्यूटी हो तो भी के थोड़ा बर्दाश्त कर लेने का, लेकिन कैरियर तो बन जाएगा कि भाई 18 घंटे आपको नौकरी करना पड़ेगी, पार्ट टाइम के 1 आवर के एक इतने रुपीज मिलेंगे। के हालात हैं, क्या करें, थोड़ा मेहनत कर लेंगे, माँ बाप को सुख मिल जाएगा, लाइफ बन जाएगी। ये अल्लाह ताला ने वो लकद खलकनल इंसान फी कबद ही की बुनियाद पर अल्लाह ताला ने ये सब मिजाज बनाए हैं, जिस मिजाज की वजह से इंसान मशक्कत के लिए ही पैदा हुआ। फिर अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर कुव्वत शहविया रखी है, जो बसा औकात इंसान पर इतनी गालिब आती है कि वो हैवान से भी बदतर बन करके हैवानियत पर ऐसा उतर आता है कि हैवानियत भी शर्मा जाए। बाजे जानवर छड़े चौक अपनी शहवत पूरी नहीं करते हैं। आपने देखा कभी कौवे को, आपने नहीं देखा होगा कि वो कभी से शहवत लोगों की निगाहों के सामने पूरी करते थे, कभी नहीं देखा होगा। ये है अल्लाह ताला ने रखा है, लेकिन इंसान के ऊपर कुव्वत शहविया इतनी गालिब आ जाती है बाज मरतबा कि हैवानियत उससे शर्माती है। तो ये
बसाओकात उसके अंदर हिर्स और लालच जो अल्लाह ने रखी है इतनी गालिब आ जाती है, इतनी गालिब के लालची जानवर भी उसकी लालच के सामने पीछे पड़ जाते हैं। जानवरों में बंदर बड़ा लालची समझा जाता है, कुत्ता लालची समझा जाता है। इसीलिए दुनिया के तालीम को आप अलैहिस्सलाम ने हदीस पाक में कुत्ते से तशबीह दी। तो ये ऐसा लालची बन जाता है कि जानवर लालची जानवरों से भी आगे निकल जाता है और इंसानियत को लालच हिर्स तमा इसकी बुनियाद पर इंसानियत जैसे बड़े ही शर्फ वाले फजल को खो बैठता है। तो ये मशक्कत अल्लाह ताला ने उसके अंदर गदब गुस्से की कुव्वत को रखा है, ताकत को रखा है। कभी कुव्वत गदबिया इतनी गालिब आती है कि वो दरिंदों और फाड़ खाने वाले जानवरों से भी आगे बढ़ जाता है। नाहक खून चूसना, नाहक जुल्म करना, चीरना और फाड़ना ये इंसान करता है के बाद मर्तबा ये दरिंदे भी ऐसी सफाकियत ऐसी जुल्म और बर्बरियत तक नहीं पहुंचते जहां इंसान पहुंच रहा है। तो ये मशक्कत, तो ये कुव्वत शहविया का गलबा, कुव्वत गलबिया का गलबा, हिर्स और लालच के गलबे की वजह से फिर वो हमेशा के लिए बुराइयों का मिसदाक, लान तान का मिसदाक बनता है। ये खुद मशक्कत। उम्र बड़ी हुई अब शादी का चक्कर, ये मशक्कत। शादी हो गई तो इस सूरत में बच्चों के पैदा होने न होने की मशक्कत, बच्चे पैदा हो जाए तो मशक्कत। और जहां जवानी से थोड़े आगे बढ़े, पहले के जमाने के बूढ़े आज भी जवान हैं, हाँ कामकाज में आज भी वो लोग वो काम करते हैं जो आज का जवान नहीं कर पाता। लेकिन इसके बावजूद एक खुदाई निजाम है कि जहां 35 से आगे बढ़े और 40 को गुजार दिया तो अब मशक्कतों का एक ऐसा सिलसिला मुसलसल चलता है कि ना पूछो। 42 से 42 अब शुरुआत, आंख कमजोर होना शुरू, इसकी वजह से मशक्कतों का सामना, ताह के मोतिया आ गया तो फिर मशक्कतों का सामना, कान कमजोर के फिर मशक्कतों का सामना, सारे आजा की कमजोरी। हत्ता के इमाम कुर्तुबी अलैहिस्सलाम ने उस जमाने में अपने जमाने में लिखा ये घुटनों का दर्द, उस जमाने में लिखा है उन्होंने लिखा है ये कि बुढ़ापा जब शुरू होता है तो घुटनों का दर्द, दांत का दर्द, कान का दर्द। तो अगर आज का जमाना इमाम कुर्तुबी देख लेते तो ये मशक्कतों का एक सिलसिला, ता आके मौत अमराज बीमारियां, उसके इलाज की तदबीरें, उसके खर्चे, उसके सरफे, उसकी फिक्रें न हो इलाज और उसके तदाबीर के लिए तो यूं ही बीमारियों का सामना करना और सब्र के साथ रहना ये भी एक मुस्तकिल तकलीफ। ताकि रूह निकले उस वक्त की तकलीफ। लकद खलक नल इंसान फी कबद, हमने इंसान को मशक्कत के लिए ही पैदा किया है। ये तो उन तकलीफों का मुख्तसर सा खाका है जो इंसान की अपनी जात के साथ मुताल्लिक है,
और दुनिया से इसका ताल्लुक है। मुआशरे के एतबार से देखा जाए तो फिर मशक्कतों का अंबार, शोहर को बीवी के हुकूक अदा करने में मशक्कत, बीवी को शोहर के हुकूक अदा करने में मशक्कत, और इसीलिए सारा कुछ आज मुआशरे में फितना फसाद के करना पड़ेगा। वो के मेरे से नहीं होगा। एक मिसाल, माँ बाप के जिम्मे औलाद की मोहब्बत जरूरी, इस मोहब्बत के नतीजे में वो सब कुछ। इसीलिए हदीस में अपने इस्लाम ने औलाद को बाईसे जुबन बाईसे बुख्स बताया है कि औलाद की वजह से बुजदिल भी बन जाता है इंसान और औलाद की वजह से बुख्ल भी करने लगता है, जमा करके रखता है कि काम आओगे, पीछे वालों को काम आएगा, औलाद को काम आएगा। और इसी औलाद की फिक्र के पेशे नजर बहादुरी के जो काम करने हैं और करने पड़ते हैं बसा औकात, वो भी नहीं कर पाता है। और औलाद है कि माँ बाप के हुकूक अदा करना जरूरी, उसमें मशक्कत। इधर चाबी वाला रमकड़ा कहे कि तुम्हारे माँ बाप ने छोड़ दे, बहुत अच्छी ताबीर है चाबी वाला रमकड़ा। वो कहे कि तुम्हारे माँ बाप से अलग हो तो मैं आऊं, नहीं तो मैं मेरे बाप के घर रहती हूँ। मुस्तकिल की इसको संभाले कि माँ बाप को संभाले। तो ये मशक्कत, पड़ोसी को पड़ोसी के हुकूक अदा करने में मशक्कत, रईयत को अपने बड़ों के हुकूक अदा करने की मशक्कत, बड़ों को रईयत के साथ अदल और इंसाफ करने की मशक्कत, ये सिलसिला मुस्तकिल मशक्कत ही मशक्कत। दीन के एतबार से मशक्कत, ठंडी का जमाना हो मस्जिद में आना हो सुबह के लिए तो मशक्कत, वैसे भी इसलिए कि इंसान शरीयत का मुकल्लफ है, अल्लाह ताला ने अहकाम उसके जिम्मे डाले हैं और तबीयत उसकी जो उसके साथ रखी है वो उसके नफ्स के ताबे और नफ्स मर्जी इलाही के मुताबिक काम करने का हमेशा मुखालिफ रहा है। इल्ला माशाअल्लाह जिनके नफूस के ऊपर मेहनत हुई है, मुजाहदा और रियाजतें हुई हैं, बाकी आम हालात में इन नफ्स लअम्मारतुन बिस्सू के नफ्स तो यकीनी तौर पर बकसरत बुराइयों की तरगीब देता है और हुक्म देता है। तो तबीयत नफ्स का मानने का कहती है और शरीयत अल्लाह के मानने का कहती है, ये मशक्कत। जी नहीं चाहता तो मस्जिद में आकर नमाज पढ़े, घर पढ़ लेने तो मशक्कत। जी नहीं चाहता कि नमाज ही पढ़े लेकिन पढ़नी है, ये मशक्कत। खाना पीना छोड़ना है, जायज तरीके से शहवत पूरे करने के मौके हैं उसको सुबह साबिक से लेकर गुरूब तक छोड़ना है, रोजा मशक्कत। माल है, अल्लाह ने हुक्म दिया कि इतना माल अल्लाह के लिए अल्लाह के रास्ते में मुस्तहिकीन को देना है, तबीयत नहीं चाहती है, हरीस है, लालची है, बखील है, मारवाड़ी है, इसलिए तबीयत नहीं चाहती है, लेकिन अल्लाह ने हुक्म दिया है इसकी मशक्कत। इस्तेआत है, जाओ सफर करके और हमारे घर के चक्कर काटो, अपने आप को थकाओ और माल भी खर्च करो, तबीयत नहीं चाहती है कि इतने सारे तवाफ कौन करे,
सफा मरवा के दरमियान इतने लंबे चक्कर कौन काटे, थक जाते हैं इसलिए व्हील चेयर में कर लेंगे, और अब तो ऑटोमेटिक चेयर आ गई है इसलिए उसमें कर लेंगे, व्हील चेयर में कोई धक्का देने वाला भी चाहिए, अब तो और आसान लाओ उसमें कर ले, हम चलते नहीं है। नफ्स ये युस्र चाहता है, आसानी चाहता है, और अल्लाह ताला ने ये आकाम दिए हैं जिनमें मशक्कतें हैं। ये दीनी एतबार से जिसका कुछ खाका है, वरना 24 घंटे की जिंदगी दीन है, 24 घंटे की जिंदगी ये दीन है, उसमें कदम कदम पर मशक्कत है, और फिर मरने के बाद के जो मराहिल है, जाकनी का आलम, मैंने कई मरतबा कहा कि कितनी शिद्दत है मरने के वक्त की, वो तो जिसके साथ ये मामला पेश आए वही, लेकिन आसार से और खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी तेज बुखार थी कि पास में प्याला रखा हुआ है पानी का, और थोड़ी थोड़ी देर में प्याले में अपना हाथ तर करके भिगा करके आप अपने चेहरे के ऊपर फेरते जाते ठंडक पाने के लिए, बुखार की शिद्दत को दूर या हल्का करने के लिए, और आप अलैहिस्सलाम उस मौके पर फरमाते अल्लाहुम्मा इन्नी अला सकरातिल मौत, अल्लाहुम्मा इन्नी अला घमरातिल मौत, ऐ अल्लाह मेरी मौत की सकरात पर मदद फरमा, ऐ अल्लाह मेरी मौत की सख्तियों पर मदद फरमा। तो जब आप अलैहिस्सलाम जिनको जन्नती 100 मर्दों की ताकत दी गई, इतनी ज्यादा ताकत, लेकिन इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत पर मौत की आसानी के लिए अपने ऊपर मौत की सख्तियां अल्लाह से मांग कर ली थी। ये मौत की सख्तियां अल्लाह आसान फरमाए, ईमान के साथ अल्लाह ताला अपने यहां बुला ले, उसके बाद के जो मराहिल है, सबसे पहले 6x2.5 या 6x3 का मसला है, तारीख, इब्तिदा ही तारीखी से चली है, 3 अंधेरिया, यहां भी इब्तिदा तारीखी से है, ये दूसरी दुनिया का सफर है, वो दूसरी दुनिया का सफर था, वहां तारीखी, यहां पर भी तारीखी, कब्र की तारीखी, मुनकर नकीर के सवालात, उनका जवाब देना, न हुआ तो कब्र का दबोचना, जहन्नम का घड़ा बन जाना, ये कोई मामूली नहीं है, बड़े दिल दहलाने वाले हालात हैं। फिर दोबारा जिंदा होना, फिर मैदान महशर में जमा होना, अल्लाह जल्ल जलालुहु के सामने खड़ा होने का, मैदान महशर में खड़ा होने का हाल, फिर अल्लाह ताला के सामने खड़े होने का हाल, मामूली बात नहीं है। दुनिया के बड़े के सामने खड़े होने के लिए हमारे जिस्म पर लर्जा तारी हो जाता है, कपकपी, जुबान लड़खड़ाने लगती है, वो अहकमुल हाकिमीन, शहंशाह और बड़े जलाल में होगा उस वक्त, कि इससे पहले इतने जलाल में नहीं हुए अल्लाह, और इसके बाद कभी ऐसे जलाल में नहीं होंगे अल्लाह, उस वक्त अल्लाह के सामने खड़े होने का इस्तेहजार और उस वक्त की मशक्कत, हिसाब किताब शुरू होने का मरहला, मीजान लाई जाएगी अब क्या होगा,
नेकियों का पलड़ा भारी होगा या नेकियों का पलड़ा हल्का होगा, उस वक्त की मशक्कत। और अल्लाह हम सब की, हमारी कयामत तक की नस्लों की और उम्मत की हिफाजत फरमाए कि वहां की अगर रुसवाई का सामना हो गया, वहां की रुसवाई का सामना हो गया। हम दुनिया की मामूली सी रुसवाई से डरते हैं कि क्या मुंह दिखाएंगे, क्या होगा। छोटा सा मुआशरा होता है, छोटी सोसाइटी होती है, छोटा सा खानदान या कबीला होता है, उसमें अगर हमें रुसवाई का कोई काम कि क्या होगा। महीनों तक लोगों को मुंह नहीं दिखाते अगर कुछ हुआ है तो। एक मिसाल के बिटिया भाग गई किसी के साथ, तो अब हमें रुसवाई का सामना। एक मिसाल है, अल्लाह ना करे ना करे ना करे किसी के साथ भी ऐसा। या और इस तरह का बाइक से रुसवाई कोई काम, महीनों महीनों आदमी अपने काम से बाहर निकलता है, फिर सीधा घर में आकर मस्जिद में भी नहीं, नहीं सारे सामाजिक कामों में भी नहीं, नहीं महीनों महीनों तक कि मैं क्या मुंह दिखाऊं। तो फिर वहां हजरत आदम से लेकर कयामत तक की सारे इंसान, जिन्नात, सारे मखलूकात, और फिर वहां रुसवाई का ऐलान हो गया तो ये खुद मुस्तकिल। और अल्लाह न करे न करे न करे, और अपने फजल से अल्लाह हम सब की कयामत तक की नस्लों की और उम्मत की हिफाजत फरमाए, अगर दोजख का फैसला हो गया तो। और अगर दायमी फैसला हो गया तो अल्लाह माफ फरमाए हमेशा की मशक्कत। लकद खलकन इंसान फी कबद, हमने यकीनन इंसान को मशक्कत के लिए ही पैदा किया है। और अल्लाह ताला ने बड़े एहतमाम से कसमें खा करके बयान किया है। तो फिर अगर ये इंसान ये समझे कि मुझे कोई तकलीफ ना हो, ये उसका समझना सरासर जहालत भरा है, हिमाकत भरा है। इसमें इंसान के लिए और ईमान वाले के लिए बड़ी तसल्ली का बाइस भी है कि मशक्कत के लिए अल्लाह ने पैदा किया। और अल्लाह खुद फरमाते हैं, तो पहले से इंसान के जहन में कोई बात होती है ना, तो उसको बर्दाश्त करना आसान। भाई मुझे ये काम है, काम की पूरी फहरिस्त, और टफ काम है। भाई हमारा तकर्र हुआ उसी वक्त हमको बता दिया था कि आपको ये काम करना है, तो अब वो अपने चैम्बर में और अपने ऑफिस में जाएगा और उसके सामने फाइलों का ढेर है, और टफ काम की फाइलों का ढेर है, परेशान होगा कि भाई ये तो करना ही है और इसी के लिए तो यहाँ आए हैं। कोई उसके लिए बिल्कुल मुतमईन रहेगा। तो अल्लाह ने भी फरमा दिया है, अब अगर मशक्कत ही मशक्कत है और कदम कदम पर है, जगह जगह है, तो फिर इस सूरत में अल्लाह का फरमान है, इंसान पी ले तसल्ली के लिए अल्लाह का ये फरमान काफी है। और इशारा इस बात की तरफ भी है, चूंकि मक्की सूरत है, सहाबा किराम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इंतहाई तसल्ली का मज़मून है। कहे हमारे लाडले सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन, आपको मक्की दौर में, आपको, आपके खानदान को, आपके मानने वालों को, इन लोगों की तरफ से मशक्कत का सामना है, तो हमने तो मशक्कत ही के लिए पैदा किया। लिखा है मुफस्सिरीन ने कि बड़ी तसल्ली का मजमून है। और इस तौर पर बाद में आने वालों के लिए भी तसल्ली है। किस शहर में तकलीफ है, अहबुल बिलाद,
पहले रिवाज है जी, सारी बस्तियों में सबसे ज्यादा मुकद्दस तरीन बस्ती, मैंने बताया था कि अहले सुन्ना वल जमा का ये अकीदा है कि मक्का मुअज्जमा मदीना मुनव्वरा से अफजल है। हाँ, जहां आप अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे हैं वो सब चीजों से अफजल है, अर्श से भी अफजल है, वो बताया था मैंने। तो मुकद्दस तरीन शहर में, अफजल तरीन शहर में, और किसको मशक्कत है? अफजलुर रुसुल अफजलुल अव्वलीन वल आखरीन को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और तमाम मजाहिब में सबसे बेहतरीन और सबसे अफजल मजहब इस्लाम, इस्लाम वालों को, जो मुकद्दस गिरोह अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद तमाम इंसानों में सबसे अफजल, सहाबाए किराम अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद तमाम से अफजल, चाहे कोई कितना भी बड़ा गौस हो, कुतुब हो, वली हो, अब्दाल हो, लेकिन जिसकी एक मरतबा निगाह आप अलैहिस्सलाम पर पड़ गई ईमान की हालत में, एक मरतबा देखा, एक मरतबा आप अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई ईमान की हालत में, उसका मकाम वो गौस कुतुब और अब्दाल नहीं पा सकता है। तो अफजल तरीन शहर में अफजलुर रुसुल और अफजलुल अव्वलीन वल आखरीन को, अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद सारे इंसानों में सबसे अफजल मजहब मानने वालों को तकलीफ हो रही है, तो फिर अगर दूसरे लोगों को हो तो कौन सी घबराने की बात है? और मजीद तसल्ली है हम लोगों के लिए, और मजीद मुकद्दस शहर में मकामात मुकद्दसा से फजीलत हासिल करने के लिए भी मशक्कत जरूरी है। मक्का मुअज्जमा पहुंच गए, फजीलत सारी हासिल हो गई? ना, वहां का शर्फ, वहां का तकद्दुस, वहां की बुजुर्गी को पाने के लिए भी मशक्कत उठाना जरूरी है कि तवाफ करो, सही करो, सफा मरवा की अल्लाह के अहकाम को और आप अलैहिस्सलाम के तरीके को बजा लाओ, तो वहां का शर्फ और वहां का बुजुर्गी और तकद्दुस और सवाब मिलेगा, वरना अशद्दियत गुनाहों की बढ़ जाएगी। ये है लकद खलकमल इंसान फी कबद का मफहूम। और आगे मजीद चल करके जब इंसान का ये हाल है कि मशक्कत ही मशक्कत का सामना है और मशक्कत के अलावा कोई चीज नहीं है, तो जिसको मशक्कत का ही सामना हो उसके अंदर कभी भी तकब्बुर, फख्र, अनानियत, खुद पसंदी आ सकती है? एक आदमी झोंपड़े में रहता है मशक्कत ही के साथ, और एक हवेलियों में रहता है, तो झोंपड़े वाले के अंदर अनानियत होगी? वो तो बेचारा आजिजी करेगा, वो झुकेगा, अपनी मस्कनत को, अपने आजिज होने को, अपने बेबस होने को, अपने कमजोर होने को, अपने जलील होने को वो जाहिर करेगा, कभी भी इतराएगा नहीं, कभी भी इतराएगा नहीं। फख्र, तकब्बुर, किसी को हकीर समझना ये नहीं होगा। तो इंसान का भी जब मशक्कत ही मशक्कत में है तो फिर इंसान के अंदर तकब्बुर नहीं होना चाहिए, अनानियत कि मैं ही हूं, जमीन पर पैर पटक करके चले और सीना तान करके चले और
अपने आप को ही समझे और दूसरे को हकीर समझे, ये इंसान की पैदाइश जिस अंदाज से हुई है उसके बिल्कुल सरासर मुखालिफ है। इंसान को जेब ही नहीं देता है कि वो बड़ा अपने आप को जाहिर करे, उसके अंदर अनानियत हो, तकब्बुर हो, फख्र हो, खुद पसंदी, अपने को अच्छा समझे और दूसरे को हकीर और जलील समझे, ये इंसान के लिए जेब ही नहीं देता है। ये इससे सबक है कि हमने मशक्कत के लिए पैदा किया है। और जब बात ये है तब ऐसे इंसान हमेशा सरापा मुती और फरमा बरदार बनकर रहेगा। जी सर, यस सर, जी सर, जी सर, वो कभी भी खिलाफ करेगा? झोपड़े वालों को आकर के कहेंगे नगर पालिका वाले के यहां से हटा दो, हटाए वहां मेहनत से बांधा उन्होंने, फिर कि यहां से भी रोड बनता है और अभी पाइपलाइन डालने के आगे हाथ है, वो कभी नहीं रहेगा कि अभी जब हमने बांधा है ना हम हड़ताल पर उतरते हैं। मिसाल से समझाने के लिए कहता हूं कि जिसकी जिंदगी में मशक्कत ही मशक्कत है उसकी जिंदगी कमाल दर्जे की इताअत के साथ गुजरेगी, तो इंसान को भी कमाल दर्जे का अल्लाह का मुतीअ बन करके अल्लाह के हर फैसले को अपने हक में मुफीद समझकर अल्लाह के फैसले पर राजी रहना, ये इंसान का बुनियादी हुनर है। अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। और ये कि मेरे अंदर तकब्बुर पैदा ना हो अल्लाह से मांगना है, क्योंकि तबीयत तो उसको उभार दी है कि भाई मुझे लोग बड़ा समझे, मुझे बड़ा माने, और इसके खिलाफ होता है तो उसका भी तबीयत पर असर पड़ता है। और अगर गलबे का अल्लाह ने मौका दिया हो तो फिर पूरी धांस निकाल देता है। इशारे भी हैं अगर समझ में आए तो। अल्लाह से इसलिए अल्लाह से मांगना है। आप अलैहिस्सलाम ने बेसहारा नहीं छोड़ा है। अल्लाहुम्मा जअलनी फी इल्मी सगीरा وفي اعين الناس كبيرا, اے اللہ مجھے اپنی نگاہ میں چھوٹا بنا دے, دوسروں کی نگاہ میں بڑا بنا دے۔ خود اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے گا چاہے دوسرے لوگ بڑے سمجھ رہے ہیں, تو جو نقصانات خود کے بڑا سمجھنے کی وجہ سے ہوں گے وہ نقصان کبھی نہیں ہوگا۔ میں اپنے آپ کو چھوٹا سمجھ رہا ہوں تو آپ کو حقیر سمجھوں گا, आपको लात नहीं मारूंगा, आपके ऊपर जुल्म नहीं करूंगा, मैं छोटा समझ रहा हूं, आपका गसब नहीं करूंगा इसलिए कि मैं छोटा अपने आप को समझ रहा हूं और छोटा बनकर के रह रहा हूं। अल्लाहुम्मा जअलनी फी ऐनी सगीरा, मुझे अपनी निगाह में छोटा बना दे। सवाल है कि दूसरों की निगाह में बड़े बनने की भी तो दुआ है, दीन के फायदे के लिए, दीन के फायदे के लिए। इसलिए कि आदमी की तबीयत में ये होता है कि जिसको अपने से छोटा समझता है उसका अकीदतमंद नहीं होता और उसकी बात तस्लीम नहीं करता है, बड़ों की बात तस्लीम करता है। अकीदत होती है तो इस सूरत में उसकी बात तस्लीम करता है। तो अब मैं तो अपने आप को छोटा समझ रहा हूं लेकिन आपकी एक मिसाल आपकी निगाहों में बड़ा है तो कोई बात रखेगा वो इसे एक्सेप्ट कर लेगा, अच्छी बात है, दीन की बात है, शरीयत की बात है, मजहब की और कुरान और हदीस की बात है, फौरन इसे कबूल कर लेगा।
और दूसरे बड़े समझते हैं, इसमें अपने आप को बड़े समझने के नुकसान नहीं है, फवाइद ही फवाइद हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा जालनी फी आईनी सगीरा और फी आयनी नासी कबीरा। अल्लाह ताला के फैसलों को अपने लिए अच्छे समझ करके अल्लाह के फैसलों पर राजी रहना, अल्लाहुम्मा अर्दिना बिकदाइक, ऐ अल्लाह अपने फैसलों पर हमको राजी कर दे, जो फैसला हमारे लिए करे। तंगदस्ती का फैसला आपने हमारे लिए किया है, माशी एतबार से तंगी, घर के एतबार से तंगी, दीगर सारे एतबारात से तंगी, लेकिन ऐ अल्लाह तो हमारी तबीयतें ढाल दे इस बात पर कि हमें इसी में मजा आए, अल्लाहुम्मा अर्दिना बिकदारिक। क्या अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अपने 1 BHK में खुश हूं, मैं अपने झोंपड़े में खुश हूं, मेरे बीवी बच्चे मेरे मुट्ठी और फरमा बरदार है, मेरा गुजारा चल जाता है, इतने मैं आराम से चटनी रोटी और दाल रोटी खा करके, न मुझे बीपी है, न डायबिटीज है, न कोई और चीज है, मैं आता हूँ सुबह रात को सो जाता हूँ, सुबह बेहतरीन नींद ले करके हशार दुशार उठता हूँ, और मेरे बच्चे भी सब मेरे मुट्ठी और फरमा बरदार है, अल्लाहुम्मा अर्दिना बिकदारिक। और ऐ अल्लाह आपने जो मेरे लिए मुकद्दर रखा है थोड़ा कम, इसमें तू मेरे लिए बरकत दे। और मैंने पहले भी बताया था कि बरकत नाम है उस चीज का कि वक्त की जरूरत आसानी और इज्जत के साथ बगैर मोहताजी के पूरी हो जाए, ये है बरकत। वक्त की जरूरत आसानी और इज्जत के साथ बगैर मोहताजी के पूरी हो जाए, ये है बरकत। ढेर भर है लेकिन लोग लान तान कर रहे हैं, तो ये ढेर भर करके होने को बरकत नहीं कहा जाएगा, इसलिए कि इज्जत नहीं। ढेर भर कर है लेकिन आसानी से जरूरत पूरी नहीं हो रही है, इधर गया यहां से नाकाम हुआ, इधर गया यहां से नाकाम आया, इधर गया वहां से उधर गया, लाओ शायद मजबूरी में करिया कुछ। आप आए हो तो कर देता हूं, दूसरा होता तो ना कर देता, तो आसानी से पूरा नहीं हुआ इसका, ढेर भर है, इसको बरकत नहीं कहेंगे। तो वक्त की जरूरत आसानी और वो वबारिक लना फीमा कुद्दिर लना, जो कुछ आपने हमारे लिए मुकद्दर किया है ऐ अल्लाह हमारे लिए उसमें ऐसी बरकत पैदा फरमा कि अगर वो चीज बाद में हमारे लिए है तो हम उसमें जल्दी नहीं मचाते, हत्ता ला नुहिब्ब ताजील मा अख्खरता वला ताखीर मा अज्जल, और जो आपने हमें अभी दिया है उसके मौखर होने का भी पसंद नहीं करते, जो अभी है वो बाद में, और बाद में जो है वो अभी आ जाए, नहीं जो अभी है इस पर हम राजी और उसमें हमारे लिए बदल। ये दुआ है, और ये दुआ हमने मांगी और कबूल हो गई, नो टेंशन वाली जिंदगी, इत्मीनान वाली जिंदगी, फिर हिर्स पैदा नहीं होगी, लालच पैदा नहीं होगी, जिसे कहते हैं दुनियावी उमूर में तनाज। अल्लाहुम्मा कन्नेनी बिमा रज़क्तनी व बारिक ली फी, ऐ अल्लाह जो कुछ आपने मुझे रिस्क दिया है उस पर मुझे कनात अता फरमा। कनात का यही मतलब कि बस मेरी जरूरियात के लिए काफी है, मैं उस पर खुश हूं, राजी हूं, मुझे इत्मीनान है, और ऐ अल्लाह इसमें मेरे लिए बरकत दे, वबारिक ली फी, और जो चीज मेरे पास नहीं है उसमें तू मेरे लिए बेहतरीन खलीफा बन जा।
आप अलैहिस्सलाम की दुआएं हैं, लेकिन अफसोस है कि हम इन दुआओं के बारे में हमें मालूमात भी नहीं है और हम मालूमात हासिल करना भी नहीं चाहते। अगर एक दुआ याद करने के लिए हर सबक में दे दूं और आइंदा आपसे सुनूं तो क्या मालूम कितने सुनाएंगे। तो मुफ्ती साहब जबान पर चढ़ती नदी याद नदी जाती नहीं, वही ऑफिस में से कि भाई ये सीख लोगे तो आपकी बढ़ती हो जाएगी। तो उन एक साल रिटायर में बाकी होगा ना तो भी उसके लिए कि पेंशन से ज्यादा आएगा ना, वो कनाट नहीं करेगा कि यार वहां ट्रेनिंग क्लास में जाने का है, महीना वहां ट्रेनिंग में रहने का है, सब घर बार छोड़ करके। लेकिन वो तो थोड़ा बर्दाश्त कर लेने का, ट्रेनिंग के बाद भी अपनी बढ़ती तो हो जाएगी ना, फिर पेंशन में और ज्यादा। यहाँ एक दुआ अरबी में जुबान पर नहीं चढ़ती है, ये फर्क समझा और हो रहा है इसलिए मैं कह रहा हूं। ये कितनी शानदार दुआ है, اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف على كل غائبة لي بخير، جو چیز میرے پاس نہیں ہے اس کا اللہ تو میرے لیے خیر کے ساتھ نائب بن جا۔ جب اللہ نائب بن جائیں گے تو پھر ہم کسی اور کی کیا ضرورت ہے۔ تو یہ اللہ سے مانگنا ہے، اور ہم چونکہ تقدیر پر ایمان لا چکے ہیں اچھی ہو یا بری، تو پھر جب ہمارا تقدیر پر ایمان ہے اور تقدیر یہ اللہ کے فیصلے کا نام ہے تو اس پر راضی رہنا یہ اللہ نے مانگنا ہے۔ اب اس کے خلاف شکوا شکایت یہ تقدیر پر ایمان کے مخالف ہے۔ تو یہ لقد خلقنا الانسان فی کبد، یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، اس سے یہ اسباب ہمیں مل رہے ہیں آپ علیہ السلام کے لیے، اس کے بعد یہ سارا۔ لیکن انسان ان سب کے باوجود بھی سمجھتا نہیں ہے۔ میں نے کہا ہونا تو یہ چاہیے جو سراسر مطیع فرما بردار عزیز، آپ علیہ السلام کی دعا میں اللہم انی اسألک مسألة المسکین وأبتهل إليك ابتهال الحزن للذلیل، اے اللہ میں تو مسکین کی طرح سے مانگتا ہوں، ایک گنہگار اور ایک ذلیل جس طریقے سے آہ اور واویلا کرتا ہے اس طرح میں آپ سے آہ اور واویلا کرتا ہوں۔ اکڑ نہیں ہے، اکڑ نہیں ہے، قرآن میں منع فرمایا وقت فی مشکل، اپنے سینے کو تان کر کے نہ چلو، لن تبلغ الجبال طولا، تم پہاڑ کی چوٹی کے اوپر نہیں پہنچ جاؤ گے اور زمین کو پھاڑ نہیں سکو گے آسانی سے۔ لیکن پھر بھی انسان کے پاس جب کچھ آتا ہے ان سب کے باوجود وہ اکڑتا ہے۔ آگے اللہ نے اس کے اوپر بڑے ہی اہم انداز میں بڑے ہی خوب اسلوبی کے ساتھ فرمایا ایحسب الانسان ان لن یقدر علیہ احد، اس سے پہلے ہے یقول اہلکت مالا لبدا، انسان کے پاس جب مال آتا ہے تو کس انداز سے خرچ کرتا ہے، اس کا تذکرہ ہے، مزید انشاءاللہ چلیں گے۔ اللہ تعالیٰ قرآن فہمی نصیب فرمائے اور دلوں میں اتار کر کے اللہ تعالیٰ قرآن کے اسباب سے جو اللہ چاہتے ہیں وہ ہماری زندگیوں میں اللہ پیدا فرماتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام، اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم، سبحان اللہ وبحمده سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، اللہم اغفر لنا ولوالدینا ولأساتذتنا ولمشائخنا ولأزواجنا ولذرياتنا
ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اے اللہ کے فضل سے، کرم سے، احسان سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، آپ کو آپ کی صفت غفور کا واسطہ، صفت عفو کا واسطہ، غفار کا واسطہ، ستار کا واسطہ، رحمان الرحیم کا واسطہ، ارحم الراحمین کا واسطہ. اے اللہ ہمارے اور پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ معاف فرما لغزشوں سے، خطاؤں سے، سیئات سے درگزر فرما. اے اللہ پکڑ نہ فرما، دنیا میں بھی پکڑ نہ فرما، آخرت میں بھی پکڑ نہ فرما. اے اللہ آپ کی پکڑ کی سہار ہم میں نہیں ہے، یقیناً نہیں ہے، ہم کمزور ہیں ایمانی اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، دین اور دنیا اور جسم اور ہر طرح کے اعتبار سے ہم کمزور ہیں، ہم آپ کی پکڑ کی سہار لے نہ سکتے. اے اللہ معاف فرما، معاف فرما. اے اللہ امت کو ہدایت نصیب فرما، اے اللہ ہدایت عام فرما. اے اللہ سبق کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ امت کے اعمال درست فرما، امت کے اعمال درست فرما، امت کے پریشان حال کی پریشانیاں دور فرما، امت کے بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما. اے اللہ امت کے مقروضین کے قرض کی ادائیگی کے لیے غیب سے انتظام فرما. اے اللہ، اے اللہ امت کے دکھیاروں کو اے اللہ تسلی عطا فرما، اطمینان نصیب فرما. اے اللہ امت کے بے نکاحوں کو نیک صالح جوڑا نصیب فرما، امت کے بے اولادوں کو نیک صالح اولاد نصیب فرما. اے اللہ امت کو اے اللہ مدینہ منورہ کا معقول نصیب فرما. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ امت کی حفاظت فرما، دائیں سے، بائیں سے، اوپر سے، نیچے سے، آگے سے، پیچھے سے حفاظت فرما. اے اللہ امت کی مدد فرما، زمینی مدد فرما، آسمانی مدد فرما، بری مدد فرما، بحری مدد فرما. اے اللہ سارے مخلوقات کے نظام کو امت کی مدد میں اے اللہ متحرک فرما. اے اللہ امت کے حق میں تدبیر فرما، دشمنوں کے مکر اور تدبیروں کو ختم فرما، دشمنوں کے مکر اور تدبیروں کو ختم فرما، دشمنوں کے مکر اور تدبیروں کو ختم فرما. غیب سے نظام چلا ختم کرنے کا، غیب سے نظام چلا. ہماری آنکھیں اور پوری امت کی آنکھیں ٹھنڈی فرما. اے اللہ ہماری اور پوری امت کی آنکھیں ٹھنڈی فرما. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ سودی نظام سے امت کی پوری پوری حفاظت فرما، امت کو اخلاق فاضلہ سے وابستہ فرما، اخلاق رذیلہ سے پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ اس مسجد کی حفاظت فرما، مسجد کے آباد کرنے والوں کی اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کی حفاظت فرما. اے اللہ اس بستی کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ مسجد کو، مسجد کے آباد کرنے والوں کو، اس بستی کے مسلمانوں کو، ہم سب کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما، عالمی سطح پر قبول فرما، عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی ہے وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ
اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور و فتن و آفات و بلیات و باؤں سے اے اللہ حفاظت چاہیے ان سب سے, ہم سب کی, ہم سب کے سب متعلقین کی, ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے, ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.